हरिद्वार ऋषिकेश सब घूमत टाइम लाग गया ना। एक एक दिन सब जगह ही लेकिन बहुत बढ़िया है वाकई में, और से बढ़िया है। घरे टूर की तैयारी है, सब इंतजारी है। अब उसमें से ठीक ठाक है। क्या है? अच्छा हाँ, आज पहला हुए ना। आप घर से बात करें ना। सब ठीक है। एक लगाए तो है स्टेटस पर, वो कि एक फोटो नहीं खाइए नहीं है का भेजी वो ऐसे लगल तगड़ा फोटो खिंचाता कि ठंडी का है दो चार फोटो स्वेटर पहले का उन्होंने बहुत देर तक खेल ना मिला तो चलो कहीं यार लगा दिया उन्हें। वो फोटो ढंग से कोनो मुंह हाथ फैलाए है, कोनो मुंह बाए है, ऐसा फोटो ऐसा उनके कहा भेजिए ठंडी वाला कहा